ओए नटखट नंदलाल, ओए नटखट नंदलाल, फेंकी फेंकी कर रहा है भाई। What's happening today? What is nutcracker Nandalal doing today? Hi, darling. Vayush is going to be 6 months, right? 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 No, baby. Yeah. Vayush को कल बहुत जल्दी हो गई थी ना? वहां से आप डुब करके गिर जाते हो, पता है? डुब। बेबी खांसी आई, बेबी खांसी फॉर द बेबी। अब कल रात से बेबी खांसी कर रहे हो ना? कल रात से बेबी खांसी आ रही है। अब मैं यहाँ से कूदूं कि क्या करूं? विडम्बना है। मैं अपने बिल की तरफ वापस जाता हूँ। हाय जानी, हाय जानू। अब हम अपने रॉकिंग चेयर की तरफ कोशिश करते हैं। मैं इसे थोड़ा सा खा लेता हूँ। ये बेबी का क्या हो रहा है? ये आपकी बेबी है और ये नाक में इतने छाले निकल गले में और ये इतना छाला लाल टपक रहा है भाई। इसकी पिट्टी कर दी आपने और आपके बाकी के सब खिलौने कहाँ चले गए? बस